कांटों से गुजर जाता हूँ दामन को बचाकर, फूलों की सियासत में मैं बेगाना नहीं हूँ। फूल और कांटों की इस कश्मकश में एक कहानी है खुशबू की। खुशबू यानी किस्सा है कन्नौज। कन्नौज मतलब परफ्यूम कैपिटल ऑफ इंडिया, खुशबू और मौज का शहर। यहाँ सुबह की आंख खुलने से पहले फूलों को चुना जाता है और फिर इन फूलों को धीमी आंच पर गलाकर उसकी रूह को शीशियों में कैद कर लिया जाता है। खुशबू यहाँ की संकरी गलियों में तैर रही थी और हवा में खुशबू बिखेरने का यह कारनामा आज भी 500 साल पुराने तरीके से किया जाता है। This method is such that the produce that comes out of it is unmatched. That today, after all the technology in the world, why the biggest of the biggest companies in the world still coming to Kannauj and buying the scent? Fragrance is sold through the aroma of it, right? And the way the product smells through this method, कोई नहीं compare कर पाता।